पहले तुम लोग इस लोड़ी की बातें सुनो। अमूल दूध तो सब पीते हैं मेरी जान, मुझे तो तुम्हें अपना दूध पिलाना है। हुआ मेरे झाट की दीवानी, हुआ बहुत बढ़िया, बड़ी अच्छी बात बोली तूने। अब तुम मेरा भी सुन लो कि इतना दूध हो गया इसके पास कि ये पूरे इंस्टाग्राम को पिला रही है, कि इतना दूध हो गया इसके पास कि ये पूरे इंस्टाग्राम को पिला रही है। पर मेरी जान, मैंने एक बात सुनी है कि तेरे बाप और भाई को कमजोरी हो गई है। पर मेरी जान, मैंने एक बात सुनी है कि तेरे बाप और भाई को कमजोरी हो गई है। पहले तू एक बात बता दे कि तू अपना ये दूध उनको कब पिला रही है? मादर चोद, बहन की लोड़ी।